Hi friends, can you see me? Not sure why YouTube wants me to keep the phone in this mode. I was hoping for the landscape mode. Okay, great. Namaste. Thank you for joining. As we wait for more people, it would be great if I get to know where you are joining from. Where is everyone joining from right now? Thank you for your congratulations, for your wishes. Thank you so much. Okay, so we have Pramod from Pune, we have Raj joining from Indore. Khiladi is joining from Doha, Qatar. Karan from Gurgaon. Kuldeep from Bangalore. Chaturya from Hyderabad. Sheetal, you've jumped right to the questions. Let's just wait for a bit. You're from Karnataka. Great. Pranati is joining from Andhra Pradesh. Thank you, Anant Krishna, for your wishes. Okay, I'm just gonna wait a little bit more. Vibhanshu is from Mumbai. Vibhuti is joining from Varanasi. Awesome. We have people joining from various states, and that's always a pleasure. We get a variety of views. We'll have a lot of different approaches, you know, based on our background. There's Shubhankar from Kolkata. Okay. All requests coming in. Is everybody comfortable with English or Hindi, English, Hinglish? Hi, Dikshita from Assam. Thank you for joining. Hindi, English, dono comfortable hai mere liye. I can speak in either. I think hum mix kar lenge thoda. Okay. Minkil says Hindi. Subhankar says English. Okay, great. Since this is a live session, we can modify as per your requests. Sheetal says Hindi would be more comfortable. So, मैं ट्राई करूँगा दोनों भाषाओं में बात करने की सो दैट मेन पॉइंट्स जो है मेन क्वेश्चंस आर कवर्ड इन बोथ द लैंग्वेजेस. नमस्ते निखिल फ्रॉम लुधियाना. सो जस्ट होल्ड ऑन फॉर द क्वेश्चंस जस्ट अ बिट. लेट्स जस्ट हैव एवरीबडी जॉइन एंड गिव द इंट्रोडक्शंस एटलीस्ट. हाय अजय, श्वेजल, Chiranjeev. Right, so questions have already started coming in. Okay. No, Sheetalji, it's my blessing completely to have support of all of you here. I hope in a good way, I am inspiring you to do something which we all should be doing. हमारे स्क्रिप्चर्स, हमारे पुराणों में, वेद ग्रंथों में इतनी नॉलेज है. देर इज़ सो मच इन्फॉर्मेशन अवेलेबल इन आर स्क्रिप्चर्स कि पूरा लाइफ टाइम सफिशेंट नहीं है उनके लिए, उनको जानने के लिए, वो सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए. इट्स नॉट सफिशेंट. सो द बेस्ट थिंग वी कैन डू इज शेयर विद ईच अदर. हाय आर्ना. Shane, I'll answer your question. Just wait for a bit, buddy. Shreya is joining from Aligarh. Welcome all. I hope I'm audible. Just put a thumbs up. Agar aap meko theek se sun sakte hai. Nitin has a very interesting question. Yes, we'll come to it. Great. So you can hear me. Perfect. Awesome. Okay, so let's get into the questions now.
और एक क्वेश्चन जो सबसे पहले आया था वो है भगवान विष्णु और भगवान शिव से रिलेटेड एक स्टोरी है। थैंक्स थैंक्स प्रमोद, विभूति, थैंक्स फॉर द क्वेश्चंस। ओके सो जस्ट होल्ड ऑन फॉर द क्वेश्चंस गाइस, मेरे को एक एक करके आप क्वेश्चंस आंसर करने दोगे तो इट विल बी इजी फॉर मी बिकॉज द क्वेश्चंस कीप गोइंग अप यू नो एंड देन इट विल बी डिफिकल्ट टू स्क्रोल। सो एक क्वेश्चन जो आया है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग अवतार के बारे में है जो शिव जी का एक रूप है और उसको हम कहते हैं शरभ अवतार। और उसी वो ये जो अवतार है शरभ अवतार भगवान शिव का, ये एक्चुअली नरसिम्हा अवतार से रिलेटेड है। तो भगवान विष्णु का नरसिम्हा अवतार के बारे में हम सबको पता होगा और काफ़ी लोगों को ये भी पता होगा कि नरसिम्हा अवतार होली से भी रिलेटेड है। होली में हम होलिका दहन जब करते हैं पिछली रात को, तो उसमें होलिका जिसको हिरण्यकशिपु की बहन माना जाता है, उन्होंने कोशिश की थी प्रहलाद को जलाने की बट वो उसमें खुद ही जल के भस्म हो गई थी। सो होलिका दहन इज रिलेटेड टू द फेस्टिवल ऑफ होली एंड सो इज द एडवेंट ऑफ लॉर्ड नरसिम्हा। और नरसिम्हा देव का एंगर कुछ पुराणों के हिसाब से इतना ज़्यादा था कि उसे कंट्रोल करना मुश्किल हो गया था और उन्हें कंट्रोल करने के लिए भगवान शिव को अवतरित होना पड़ा था एक शरभ अवतार में। शरभ एक ऐसा एनिमल है जो हमारे पुराणों में डिस्क्राइब किया गया है एज अ मैजिकल क्रिएचर और बहुत हद तक ये डायनासोर्स की जो डिस्क्रिप्शन है उससे मिलता जुलता है। सो शरभ अवतार जो है ऑब्वियसली बिकॉज इट इज मोर ऑफ अ यू नो अ बिगर एनिमल लाइक अ डायनासोर और एक ज़्यादा पावरफुल एनिमल, एक ज़्यादा पावरफुल रूप लेके भगवान को प्रकट होना पड़ा था नरसिम्हा अवतार के एंगर को कंट्रोल करने के लिए। तो ये उनकी एक स्टोरी है शरभ अवतार की। और उसमें आगे ये भी कहा जाता है कि फिर विष्णु जी ने भी एक और रूप लिया था जिसको गंध भेरुंड कहते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी ईगल थी जिसके दो सर थे। और कर्नाटका से जो हमारे फ्रेंड्स ज्वाइन कर रहे हैं दे वुड हैव सीन ये जो गंध भेरुंड है दिस इज द रॉयल सील ऑफ कर्नाटका। ओके सो एक क्वेश्चन आया है व्हाट टाइप ऑफ मेडिटेशन डू यू प्रैक्टिस। ओके सो मेरा एक सेट रूटीन नहीं है एक्चुअली और दैट इज व्हाट आई फॉलो। जो आपको जिस समय आपका मन जो जिस तरह से आपको भगवान से जोड़ने के लिए प्रेरित करे, द वे यू फाइंड मोस्ट कंफर्टेबल एट अ सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम दैट इज द बेस्ट फॉर यू। सो यू डू नॉट नीड टू फॉलो, एटलीस्ट पर्सनली आई फील कि हमें ज़रूरी नहीं है कि एक रिचुअल की तरह इसे करना है। जो आपको उस समय शांति दे रहा है, आपके मन को शांति दे रहा है, चाहे वो भगवान के नाम चैंट करना हो, चाहे वो योग आसन करना हो, चाहे वो मेडिटेशन करना हो, एक मंत्र उच्चार करना हो, चाहे वो भगवान की भक्ति करके आपको शांति मिल रही हो उस समय में, आपको वो फॉलो करना चाहिए। इम्पॉर्टेंट पॉइंट है भगवान से जुड़ना। किसी भी तरह आप जुड़ सकते हैं। हमारे हिंदुइज्म की सबसे बड़ी महानता यही है कि हमें चॉइस दी गई है आप किस तरह भगवान से जुड़ना चाहते हैं और किस तरह आपको कनेक्शन फील होता है भगवान से, वो कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो आई डोंट फॉलो अ सेट रूटीन। मेरे को जब मन करता है मैं भगवान के बारे में पोस्ट बनाता हूँ, जब मन करता है मैं उनके बारे में स्केच कर लेता हूँ, जब मेरा मन करता है मैं भजन सुन लेता हूँ, जब मेरा मन करता है मैं थोड़ा मेडिटेशन कर लेता हूँ। सो मेरा रूटीन बहुत ही फ्लेक्सिबल है। हाउ टू फॉल इन लव विद गॉड और हाउ टू सरेंडर कम्प्लीटली टू लॉर्ड हरी। सो आई थिंक उसके लिए तो ये तो एक ऐसी बात है कि हम प्यार में कैसे पढ़ें, उसके लिए आपको कोई लॉजिक नहीं दे सकता, आपको कोई थियोरी नहीं पढ़ा सकता कि आपको प्यार में कैसे पढ़ना है। भगवान से जुड़ना एक प्यार में पढ़ने वाला रिलेशनशिप है। इट हैपन्स ऑटोमेटिकली और आप धीरे धीरे जैसे आप भगवान की लीलाओं के बारे में पढ़ेंगे या भगवान की लीलाओं के बारे में जानेंगे, आपके लिए वही एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन बनेगा भगवान के और क्लोज जाने का। बिकॉज गॉड इज
beautiful. The pastimes of God, the leelas that we call, are beautiful. And the more you read, more you will be inspired to get closer to God in your own way. बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं. लेट मी जस्ट सी, आई हैव मिस्ड. लेट मी जस्ट स्क्रॉल बैक. राइट, सो आई हैव आंसर्ड द ओल्डेस्ट क्वेश्चंस. और मंत्र साधना के बारे में आपने पूछा है खिलाड़ी. सो हाँ, सो मंत्र साधना बहुत भगवान देवी देवताओं के रूपों की हम कर सकते हैं बिना किसी गुरु की गाइडेंस के. पर जब हम देवी माँ की बात करते हैं और स्पेशली हम दश महाविद्या या तंत्र के बारे में बात करते हैं, तो एक गुरु का होना बहुत ज़रूरी है. हम अपने आप से ये कोशिश ना करें तो ही अच्छा है, क्योंकि ये बहुत पावरफुल मंत्र हैं, बहुत पावरफुल बीज मंत्र हैं. तो मैं कभी किसी से शेयर नहीं करता हूँ और ना ही मैं किसी को एडवाइस करता हूँ शेयर करने के लिए, बिकॉज इनकी पावर जो है वो इतनी है, वो आपको आपका रास्ता भटका भी सकती है. क्योंकि आपको जो पावर्स मिलनी शुरू होती हैं इस रास्ते पे, वो आपको कहीं और ले जा सकती हैं अगर आपका पूरा कंट्रोल नहीं है, या अगर आपके सर पे गुरु का हाथ नहीं है आपको कंट्रोल करके रखने के लिए. सो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा इन बीज मंत्रों की. Indian education system stays away from Indian history. That is true, unfortunately. But मुझे लगता है the only way to connect with Indian literature, Indian scriptures is by self-study. क्योंकि हमारी जो families हैं, हमें दादी नानी की कहानियाँ तो हमें थोड़ी बहुत पता होती हैं, या अगर आपने television mythologicals देखे हैं तो आपको थोड़ा अंदाज़ा होगा स्टोरीज़ के बारे में. बट देर इज़ नो अदर ऑल्टरनेटिव. अगर आपको जानना है आपकी स्टोरीज़ के बारे में, आपके स्क्रिप्चर्स के बारे में, और हमारी पुराण क्या कहते हैं, हमारे बिलीव्स क्या हैं, आपको बहुत लोग मिलेंगे, बहुत लोग मिलेंगे सोशल मीडिया पे, आपके अपने फ्रेंड सर्कल में, जो आपको ऐसी ऐसी बातें बोलेंगे जिनका आपके पास जवाब नहीं होगा, क्योंकि आपने पढ़ाई नहीं की है, आपको पता नहीं है बेसिक्स क्या है हमारे स्क्रिप्चर्स के, हमारी धारणाएं किस चीज़ पे बनी है, हमारे जो कहानियां हमें सुनाई जा रही हैं जिनसे हमें यू नो रिडिक्यूल किया जा रहा है, वो है भी हमारे स्क्रिप्चर्स में या नहीं. ऐसे बहुत इंस्टेंसेस होते हैं और मेरे को बहुत लोग ऐसे मैसेजेस करते हैं जानने के लिए कि क्या सच में ऐसा हुआ था, मेरे फ्रेंड ने मुझे ये कहा है कि ये ऐसी चीज़ हमारे धर्म में कैसे हो सकती है. और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ना मैंने कभी सुनी है और ना ही किसी और ने सुनी होंगी, क्योंकि काफ़ी मनगढ़ंत कहानियाँ फैलाई जाती हैं. सो आपके लिए, हमारे लिए, ये हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम स्क्रिप्चर्स खुद पढ़ें, बजाय इसके कि हम दूसरों के हिसाब से उन्हें एनालाइज करना शुरू करें. बहुत लोग हैं जो प्री कंसीव नोशंस के साथ आते हैं कि नहीं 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 ऐसा ही हुआ था, मैंने सुना है, मैंने इंटरनेट पे पढ़ा है. बट इंटरनेट इज़ नॉट द ऑथेंटिक सोर्स. बहुत सारे स्क्रिप्चर्स भी हमारे मॉडिफाई किए गए हैं ओवर सेंचुरीज, और बहुत सारे स्क्रिप्चर्स जैसे कि वाल्मीकि रामायण है, उनके बहुत सारे लोकल वर्जन्स हैं, जो लोकल ट्रांसलेशंस हैं. हर सेंचुरी में, हर युग में, हर रीजन में, हर लैंग्वेज में उनके अलग अलग अनुवाद जब किए गए हैं, उनके ट्रांसलेशंस जो किए गए हैं, उसमें बहुत सारे चेंजेस आए उस समय और काल के अनुरूप. सो ओरिजिनल स्टोरीज वो नहीं है, ओरिजिनल स्टोरी है जो वाल्मीकि ने लिखी थी. तो इसलिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ये सब जानना, और द ओनली वे आई वुड सजेस्ट इज़ टू स्टार्ट रीडिंग. और बहुत सारे ऐसे क्रिटिकल एडिशंस हम बोलते हैं इनको, रामायण और महाभारत के स्पेशली क्रिटिकल एडिशंस हैं, जिसमें स्कॉलर्स ने सदियां लगाई हैं एनालाइज करने के लिए कि कौन सा इसमें से तथ्य सही है, जो सब अगर रामायण के 10 या 15 वर्जन्स अवेलेबल हैं तो इसमें से कौन सी चीज़ है जो कॉमन है उन सब में, और वो क्रिटिकल एडिशन में डाली गई है कि ये कोर ओरिजिनल स्टोरी है. वैसे ही महाभारत का भी किया गया है. तो क्रिटिकल एडिशन्स अवेलेबल हैं इन दोनों एपिक्स के. पुराणों में हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें सुनते हैं, वो सब ओपन माइंड से पढ़नी चाहिए और उनसे सीख लेनी चाहिए.
राम जी का विजिट मिंकल, आप क्या पूछ रही हैं इसी संदर्भ में कि 7,000 साल पहले था। आई डोंट बिलीव कि वो 7,000 साल पहले आए थे धरती पे। इसके ऊपर मैंने एक पूरा ब्लॉग आर्टिकल लिखा है, और मेरा ब्लॉग जो है डिकोड हिंदू मिथोलॉजी, उसमें बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। उसका कारण अभी समझाना मुश्किल होगा, बट संक्षिप्त में मैं आपको समरी अगर बोलूँ तो ये है कि स्टार पोजिशंस जो हैं वो रिपीट होती हैं आफ्टर अ सर्टेन टाइम। इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, आफ्टर अबाउट 26,000 ईयर्स द सेम स्टार पोजिशंस कम बैक इन द स्काई। सो अगर 7,000 साल एस्ट्रोलॉजिकली डेट आई है, तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो 7,000 साल पहले ही हुआ था। उससे पहले भी वो सेम स्टार अरेंजमेंट हमारे स्काई में दिखा है मल्टीपल टाइम्स। सो इट हैज़ टू बी मच मच ओल्डर। वेयर इज शंभल लोकेटेड? ओके दक्ष, आपका क्वेश्चन है वेयर इज शंभल। मेरे रिसर्च और एनालिसिस के हिसाब से शंभल शुड बी समवेयर इन तिब्बत, बिकॉज दैट इज़ अ प्लेस विच इज़ रिमोट। काफ़ी लोगों के हिसाब से अलग अलग गांव हैं इंडिया में ही जहाँ शंभल, जो शंभल हो सकते हैं, जहाँ पे कल्कि का जन्म हो सकता है। बट सारी स्टोरीज को पढ़ने के बाद, एनालाइज करने के बाद, सिर्फ हिंदू स्क्रिप्चर्स ही नहीं, बुद्ध स्क्रिप्चर्स के हिसाब से भी सब चीज़ों को अगर हम एनालाइज करके देखें तो शंभल मोस्ट लाइकली इज़ अ रिमोट प्लेस जो इजीली एक्सेसिबल नहीं होगी, और मोस्ट लाइकली ये तिब्बत में है, तिब्बत में होने के चांसेस हैं। और इसका मैं एक कारण और भी बोल सकता हूँ कि हनुमान जी जो चिरंजीवी हैं, जो एक इमॉर्टल है, जो इस धरती पे हैं अभी भी, और कहा जाता है कि वो कल्कि अवतार की ही वेट कर रहे हैं, भगवान विष्णु के दोबारा धरती पे आने की वेट कर रहे हैं। सो हनुमान जी ऑल्सो लिव्स इन किम पुरुष वर्ष। भागवत के हिसाब से, देवी भागवत पुराण के हिसाब से, दोनों के हिसाब से हनुमान जी किम पुरुष वर्ष में रह के भगवान विष्णु के दोबारा आने का इंतज़ार कर रहे हैं। और किम पुरुष वर्ष ज्योग्राफी जो हमें पुराणों में मिलती है उसके हिसाब से हिमालय के ऊपर है, हिमालय से लेके हेमकूट पर्वत के बीच में किम पुरुष वर्ष है। अब हेमकूट पर्वत कौन सा है वो मैं क्लियरली नहीं बोल सकता हूँ, बट इज समवेयर प्रॉबेबली इन दी गोबी डेजर्ट। सो मोस्ट लाइकली शंबल विल बी इन तिब्बत एज वेल। ओके लेट मी जस्ट स्क्रोल अ बिट, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। डिफरेंस विभूति, आपका क्वेश्चन है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कल्प एंड मन्वंतर? कल्प इज अ डे ऑफ ब्रह्मा। ओके भगवान ब्रह्मा जो है, जो क्रिएटर है, जो सृष्टि करता है, उनकी जो लाइफ है वो 100 ईयर्स की होती है। उनके हर साल में, जो 100 ईयर्स की उनकी लाइफ है उसमें हर साल में देर आर 360 डेज एंड नाइट्स। वो जो 360 डेज हैं, हर दिन को हम कल्प कहते हैं, और हर कल्प जो है उसके स्मॉलर डिविजन्स होते हैं। जैसे हमारा दिन है, हमारे दिन के 24 घंटे डिविजन्स होता है, या अगर आप सिर्फ दिन और रात को अलग कर दें तो 12 12 घंटे, उसी तरह ब्रह्मा जी के कल्प में जो उनका दिन है उसमें 14 मन्वंतर होते हैं। तो कल्प और मन्वंतर का ये डिफरेंस है। कल्प इज द डे ऑफ ब्रह्मा, मन्वंतर इज लाइक द आवर ऑफ ब्रह्मा। ये पूरा मैंने डिटेल में बताया है वीडियो में जो हिंदू टाइमलाइन पे है, तो आप उसमें देख सकते हैं। व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ चैंटिंग मंत्र? यू कैन चैंट एनी टाइम। व्हेन कैन यू चैंट? यू कैन चैंट एनी टाइम। निखिल, कलयुग के लिए बहुत कम रूल्स हैं जो एप्लीकेबल हैं। वी डोंट हैव दैट इंटेलेक्ट, वी डोंट हैव दैट पेशेंस, वी डोंट हैव दैट काइंड ऑफ मेंटल कैपेबिलिटीज एनी मोर कि हमें यू नो कंसंट्रेशन हर जगह मिले और हमें टाइम मिले इतना कि हम आराम से बैठ के मंत्र उच्चारण कर सके। चैंटिंग कैन बी डन एनी वेयर। इनफैक्ट बहुत सारे संतों ने, अ लॉट ऑफ सेंट्स हैव एडवाइस्ड दैट वेन एवर यू कैन रिमेंबर गॉड, एनी टाइम, वॉट एवर एक्टिविटी यू आर डूइंग, जस्ट कीप रिमेंबरिंग गॉड। भगवान का नाम लेना, एक उसमें कोई नुकसान नहीं है, तो आप कभी भी मंत्र उच्चारण कर सकते हैं, और कभी ना कभी जब भी आपका कॉन्सेंट्रेशन बनेगा वो मंत्र ज़रूर फलित होगा।
ओके, तंत्र रिलेटेड पॉडकास्ट तो हम देखते हैं कब करेंगे, बट जैसा मैंने कहा अमन, आई डोंट रियली थिंक कि ये सब चीज़ें हमें ऐसे पब्लिकली शेयर करनी चाहिए, उनके लिए गुरु का होना बहुत ज़रूरी है। हर्ष, आपका क्वेश्चन है अबाउट एंटरिंग द फोर्थ डायमेंशन। आई एम नॉट रियली अवेयर ऑफ दिस। देर आर लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट जो स्क्रिप्चर्स में नहीं है, ये काफ़ी सेंट्स के द्वारा दिए गए हैं, काफ़ी सारे सेक्ट्स के अपने बिलीव्स हैं। सो ये जो डायमेंशंस वाला जो एंगल है, ये हमारे स्क्रिप्चर्स में नहीं आता है। सो आई कॉमेंट ओनली इफ इट इज़ गिवन इन दी स्क्रिप्चर्स। काफ़ी आपने सुना होगा युगों के बारे में भी, काफ़ी लोग बोलते हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग युगर्स, बट हमारे स्क्रिप्चर्स में ये नहीं दिए गए हैं, तो मैं उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करता हूँ। प्रगति, योर क्वेश्चन इज इन ऑर्डर टू लर्न मिथोलॉजी शुड बी रिजॉर्ट टू ओरिजिनल गीता प्रेस बुक्स और रीटेलिंग्स एंड नरेशंस। ओके, सो जैसा मैंने पहले भी कहा, आपको अगर स्टोरीज के ओरिजिन जाननी है, स्टोरीज इन दे ओरिजिनल फॉर्मेट इफ यू वॉन्ट टू नो, यू शुड रीड द ओरिजिनल स्क्रिप्चर्स। गीता प्रेस हैज़ वंडरफुल ट्रांसलेशंस, उनके ट्रांसलेशन सिंपल हैं और सब इंडियन लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। सो आई वुड सजेस्ट गोइंग फॉर ओरिजिनल ट्रांसलेशंस रादर दैन रीडिंग समवन एल्सेस वर्जन ऑफ इट। उसके बाद में जब आपका एक बार बेसिक बन जाता है, बेसिक नॉलेज आ जाती है, उसके बाद आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं डिफरेंट वर्जन्स पढ़ना टू गेट न्यू पर्स्पेक्टिव्स, बट ओरिजिनल स्टोरी जाने बिना उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, आई एम बीइंग बम्बार्डेड विद क्वेश्चंस। साइंस बिहाइंड मंत्रास। ओके, सो मंत्रास एक्चुअली इज, यू नो, मंत्र ऐसा माना जाता है कि जब हम मंत्र चैंट करते हैं तो उसका जो प्रोनंसिएशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, दी मीटर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड द टाइम ऑफ द डे इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज वी नो दिस एंटायर वर्ल्ड इज एनर्जी, राइट? एंटायर वर्ल्ड इज मेड ऑफ एनर्जी एंड एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड, इट कैन ओनली ट्रांसफॉर्म इंटू डिफरेंट मैनिफेस्टेशंस। मंत्र इज बेसिकली साउंड एनर्जी। द साइंस बिहाइंड मंत्र इज द यूज ऑफ साउंड एनर्जी टू, यू नो, ट्रांसम्यूट यू, योर बॉडी एंड योर सराउंडिंग्स इंटू समथिंग मोर मैजिकल और मोर डिवाइन। एंड मंत्र जाप करने से हमारी सराउंडिंग्स, हमारा खुद का मन, हमारा यू नो व्हाट वी कॉल माइंड इन इंग्लिश, इज ट्रांसफॉर्म्ड, इट ओपन्स अप। और मंत्रों का जो पर्पस है वो है हमें शब्दों के द्वारा भगवान से जोड़ना। आप भगवान से किसी भी तरह जुड़ सकते हैं, राइट? वी कैन कनेक्ट टू गॉड थ्रू एन इमेज, वी कैन कनेक्ट यू नो थ्रू मेडिटेशन, और यू कैन कनेक्ट थ्रू वर्ड्स, भजन, कीर्तन, स्तुति, स्तोत्र, ये सब भगवान से हमें जोड़ने के लिए मीडियम्स हैं, एंड मंत्र भी यही काम करते हैं। समीर्स क्वेश्चन इज, व्हाट इज एग्जैक्टली हेवन एंड हेल? समीर, इट्स वेरी सिंपल, इट्स नॉट डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी अंडरस्टैंड, यू नो, इन जनरल लाइफ। हेवन इज अ स्टेट ऑफ माइंड। यू कैन बी इन दी वर्स्ट ऑफ सिचुएशन, बट इफ यू आर सैटिस्फाइड और इफ यू नो दैट यू आर गोइंग, थिंग्स आर गोइंग टू गेट बेटर, यू हैव अ वेरी पॉजिटिव आउटलुक इन लाइफ, यू आर इन हेवन। और यू नो ऑन द अदर हैंड, यू नो, इट्स पीपल हु आर यू नो वेरी रिच, वेरी वेल टू डू, बट दे आर ऑलवेज टॉर्मेंटेड बाई सम एंगजाइटी और दी अदर, और इल हेल्थ, और यू नो रेड्स बाई द इनकम टैक्स डिपार्टमेंट एंड स्टफ लाइक दैट। सो इट इज़ नॉट नेसेसरी दैट एवरी वन हु इज़ रिच इज़ इन हेवन। वी जनरली थिंक, यू नो, हेवन मीन्स मटीरियल हैप्पीनेस, बट दैट्स नॉट सो, इट्स अ स्टेट ऑफ माइंड, दैट्स वॉट आई फील। बट येस, हमारे स्क्रिप्चर्स में ज़रूर बताया गया है कि हेवन इज अ प्लेस जहाँ पे दुख और दर्द नहीं है, और हेल एक ऐसी जगह है जहाँ पे यातनाएं और पीड़ाएं ज़्यादा हैं। हेल इज़ अ प्लेस फॉर रिफॉर्मेशन, इट इज सॉर्ट ऑफ अ प्रिजन, जहाँ पे एक क्रिमिनल को भेजा जाता है टू गेट रिफॉर्म्ड एंड देन टू कम बैक एंड ज्वाइन द सोसाइटी। इट इज़ नॉट
eternal damnation in our scriptures. People are sent to either heaven or hell for a certain time. Once the effect of their karma is over, they are sent back to the human form. Right, so, okay. How to find a perfect guru is something which is coming up again and again. It is not an easy task, let me tell you. So guru, especially in today's day and time, is very difficult, and it should be our endeavor to try and listen to as many gurus as possible. You know, maine ye cheez bahut notice ki hai ki kafi log ek hi sect ki books padhte hain aur ek hi sect ki teachings follow karte hain, and they kind of close their mind to anything else in the world. Hinduism is not like that. It is not supposed to be like that. Sanatan dharma mein hame jo hamare sabse purane scriptures hain ved us unme hi un scriptures mein hi hame different forms of gods introduce karaya gaya hai, aur hame ye bhi kaha gaya hai ki ekam sat viprah bahutha vadanti, matlab bhagwan ek hai, ek hi bhagwan hai, unke naam alag alag hai, unki forms alag alag hai. So बहुत ज़रूरी है कि हम नई चीज़ें एक्सप्लोर करें, नई चीज़ें पढ़ें, अलग अलग गुरुओं को सुनें, और उसमें जो आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, जिनकी टीचिंग्स आपको सबसे ज़्यादा लॉजिकल लगती हैं या आपके मन के साथ मेल खाती हैं, उनको आप अपना गुरु मान सकते हैं. ज़रूरी नहीं कि हम सबको पर्सनल गुरु मिलें आज की एज में, पर क्योंकि सोशल मीडिया की रीच बहुत ज़्यादा है तो हम रिमोटली बैठ के भी गुरु से शिक्षा ले सकते हैं. Karan has a question. Why is it said that Vedas are 5,000 years old? Actually, it should be trillions years old. Karan, I agree. 5,000 years old is just a very tentative date, you know, which is arrived at by scholars. Jo language scholars hai, unke hisab se Vedas were written down somewhere around, you know, 1500 BC or 2000 BC. But we all know, you know, that Vedas were passed down orally. Hamare jo granth hai, hamare jo scriptures hain, ye sab orally passed down kiye gaye the guru shishya parampara se. Aur bahut bahut baad mein, actually Kaliyug shuru hone ke pehle, Bhagwan Ved Vyas ne inko char mein baant ke hum logon ke liye, jinka intellect kam hai, jinki kshamata kam hai, jinki patience kam hai to read you know, big scriptures, hamare liye unko likha. सो हम लिखे जाने की बात अगर हम कर रहे हैं तो हो सकता है 5000 साल, लेकिन उनकी कंपोजिशन 5000 साल पुरानी तो डेफिनेटली नहीं है. दे आर मच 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 ओल्डर. सो भारतीय सेना, आपका क्वेश्चन है वेयर टू गेट अनमैनिपुलेटेड स्क्रिप्चर्स. देर इज़ नो गारंटीज, देर इज़ नो गारंटीज कि जो आप पढ़ रहे हैं वो मैनिपुलेटेड है या नहीं. यू हैव टू टेक अ चांस. वो एक हम पता है, मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग एक्सक्यूज़ बना लेते हैं कि अरे बट स्क्रिप्चर तो मैनिपुलेटेड है इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगा. बट वो सही अप्रोच नहीं है. हमें उन्हें एक्सप्लोर करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा. और ईजिएस्ट वे मैं आपको बताता हूँ जानने की कैसे हम स्क्रिप्चर्स को यू नो उनका उनकी ऑथेंटिसिटी पता कर सकते हैं, इज़ बाय रीडिंग डिफरेंट वर्जन्स, डिफरेंट ट्रांसलेशन्स, डिफरेंट वर्जन्स. अगर आपको दो भाषाएं आती हैं, चाहे वो इंग्लिश हिंदी हो, चाहे इंग्लिश तमिल हो, चाहे आपकी कोई भी मातृभाषा है, वॉट एवर लैंग्वेज यू आर कम्फर्टेबल विद, इट्स बेस्ट टू रीड टू वर्जन्स ऑफ द सेम स्क्रिप्चर, एंड यू विल अंडरस्टैंड यू नो हाउ मच ऑफ इट इज द ट्रांसलेटर्स वर्जन एंड हाउ मच ऑफ इट इज द एक्चुअल टेक्स्ट. But that should not stop you from reading. Okay. Right. So, काफी लोग question पूछ रहे हैं about worshipping different gods. Definitely. जैसा मैंने कहा, आप भगवान को limit नहीं कर सकते, right? भगवान तो limitless है. हम उन्हें कैसे लिमिट कर सकते हैं कि नहीं यही फॉर्म की मैं पूजा करूंगा या यही फॉर्म सुप्रीम है. भगवान को आप कैद नहीं कर सकते हो वर्ड्स में या डेफिनेशंस में.
आप ये सब चीजें बहुत छोटी हैं भगवान को कैप्चर करने के लिए। तो हम जो कुछ भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ये हमारी मटेरियल सेंसेस हैं। ये पांच सेंसेस जो है ये खुद लिमिटेड है। आपको पता है जो हमारी सेंसेस है, हमारी विजन जो है, वो अल्ट्रा वायलेट रेज नहीं देख सकती। आप कभी गूगल करके देखिए कि बीज को दुनिया कैसी दिखाई देती है, मधुमक्खी को दुनिया कैसी दिखाई देती है, या आपने देखा होगा कि हमें साउंड्स काफ़ी नहीं सुनाई देते। किसी भी आप एनी डॉग लवर इन द हाउस, यू कैन वाउच फॉर इट, राइट? हमारे जो डॉग्स हैं या पेट्स हैं, वो बहुत जल्दी आवाज़ सुन लेते हैं जो हमें सुनाई भी नहीं देती है तब तक। सो हमारी सेंसेस खुद लिमिटेड हैं, ये हमें भी पता है। हम इन लिमिटेड सेंसेस से कैसे भगवान को डिफाइन कर सकते हैं, और हम कैसे उनको लिमिट कर सकते हैं कि यही रूप भगवान का है और इसी रूप में उनकी पूजा की जानी चाहिए। आप भगवान की पूजा किसी भी रूप में कर सकते हैं, और अपने दिमाग को ओपन रखिए, और जिस भी आप फॉर्म की भगवान की पूजा कर रहे हैं, आप उन्हें सुप्रीम गॉड का ही एक फॉर्म मानिए। सुप्रीम गॉड, सुप्रीम ब्रह्म जो है, उन्हीं के मल्टीपल फॉर्म्स हैं, उन्हीं की हम पूजा आराधना कर रहे हैं। तो आप अलग अलग फॉर्म्स की पूजा कर सकते हैं। सप्तऋषिज, ओके प्रज्ञान, आपका क्वेश्चन इज अबाउट सप्तऋषिज एंड द पावर ऑफ नॉलेज। सो लेट मी जस्ट से क्लैरिफाई दिस, दैट सप्तऋषि इज अ टाइटल अगेन। इट्स नॉट द नेम ऑफ सेवन ऋषिज, इट्स अ टाइटल, इट्स अ पोजिशन। सो जो जैसे आपने देखा गवर्नमेंट में एडवाइजर्स होते हैं, राइट? जो हमारे बड़े बड़े नेता हैं उनके एडवाइजर्स होते हैं, जो पुराने राजा होते थे उनके मंत्री होते थे उनको एडवाइस करने के लिए। सो सप्तऋषिज वर द एडवाइजर्स, दे वर द गाइड्स मेंट फॉर ह्यूमैनिटी, एंड दीज सप्तऋषिज एक्चुअली वर मेंट टू टेक अस फॉरवर्ड, टेक ह्यूमैनिटी फॉरवर्ड। सो हर मनवंतर में, जो हमने पहले कल्प और मनवंतर की बात की, तो ब्रह्मा जी के एक दिन में, एक कल्प में 14 मनवंतर होते हैं। हर मनवंतर में एक अलग इंद्र होते हैं, अलग देवता होते हैं। इंद्र, जो इंद्र अगेन इज नॉट द नेम ऑफ अ गॉड, इट इज द टाइटल ऑफ द लीडर ऑफ द गॉड्स, जैसे प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट। सो इंद्र भी एक टाइटल है, और इंद्र देव के साथ साथ सारी जो कैबिनेट है उनकी वो चेंज हो जाती है, और उनके एडवाइजर्स भी चेंज हो जाते हैं जो सप्तऋषि हैं। सो सप्तऋषि का रोल है हमें गाइड करना, और इनके ऊपर भी एक हमने पहले वीडियो किया था, आप देख सकते हैं चैनल पे। अर्जुन का क्वेश्चन है, इज वैदिक हिंदुइज्म डिफरेंट फ्रॉम मॉडर्न हिंदुइज्म? इट्स अ वेरी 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 रेलेवेंट क्वेश्चन, क्योंकि काफ़ी लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि अरे वेदों में तो मूर्ति पूजा नहीं है, तो हम मूर्ति पूजा कर रहे हैं क्या, ये गलत है? सो लेट मी क्लैरिफाई दिस वंस एंड फॉर ऑल, जो भी आप कर रहे हैं वो कुछ भी गलत नहीं है। हमारे वेदों में भगवान को अप्रोच किया गया है थ्रू मेडिटेशन। जो ऋषि थे, ऋषि मुनि, जब भगवान की उपासना कर रहे थे, भगवान की पूजा कर रहे थे, उनके जो विजन में मंत्र आए उनको उन्होंने वेदों में डाल दिया। वो एक तरीका था भगवान को अप्रोच करने का। पर हमारी जो स्मृतिज हैं, जो धर्म शास्त्र हैं, वो कहते हैं कि हर युग में, क्योंकि इंसान की कैपेबिलिटीज कम हो जाती हैं, दी इंटेलेक्ट डिमिनिशेस, द लाइफ स्पैन डिमिनिशेस। हम हजारों साल नहीं रहते हैं अब, जो पहले ऋषि मुनि तपस्या करते थे, हम सुनते हैं पुराणों में हजारों सालों की, वो क्या हम कर सकते हैं? हमारी लाइफ 100 ईयर्स भी नहीं है अब। सो हर युग के लिए एक अलग तरीका है भगवान को अप्रोच करने का। उसका मतलब ये नहीं है कि हम दूसरे तरीके फॉलो नहीं कर सकते। अगेन एंड अगेन आई एम सेइंग, हिंदुइज्म इज एन ओपन रिलीजन। सनातन धर्म में हमें छूट है अपनी तरफ से भगवान को अप्रोच करने की, और उसमें से चार अलग अलग पद्धतियां जो फॉलो होती हैं। सबसे पहले है तपस्या करना, जो सतयुग में फॉलो होता था। उसके बाद त्रेता युग में बड़े बड़े यज्ञ किए जाते थे, जैसे अश्वमेध यज्ञ, राजसूय यज्ञ, और कलयुग में ये यज्ञ एक्चुअली वर्जित हैं। अश्वमेध यज्ञ कलयुग में करना अलाउड ही नहीं है। सो हर युग के लिए अलग अलग रूल्स दिए गए हैं। और द्वापर युग में मूर्ति पूजा होती थी, मंदिरों में जाते थे लोग पूजा करने के लिए। अगर आप महाभारत पढ़ेंगे, अगर आप भगवान कृष्ण की कहानियाँ पढ़ेंगे, तो गोपियाँ कात्यायनी देवी की आराधना करती थी कृष्ण जी को पति रूप में प्राप्त करने के लिए। रुक्मिणी भी माँ गौरी की अर्चना करने मंदिर जाती हैं, सुभद्रा मंदिर जाती हैं,
देवी की उपासना करने, तो मूर्ति पूजा डेफिनेटली हमारे स्क्रिप्चर्स में मेंशन है और ये क्लियरली कहा गया है कि ये अलग अलग युगों के लिए अलग अलग तरीके हैं, पर आप दूसरे तरीके भी फॉलो कर सकते हो। और कलयुग के लिए सबसे सिंपल तरीका है, द ईजिएस्ट एज यू नो टू गेट गॉड, टू रीच गॉड, टू गेट सेल्वेशन इज कलयुग, क्योंकि हमें वी डोंट नीड टू पुट एनी एक्स्ट्रा एफर्ट्स, एक्स्ट्रा एफर्ट्स एज इन द फॉर्म ऑफ रिचुअल्स और मनी, द ओनली थिंग यू नीड टू डू इज रिमेंबर गॉड। जैसा किसी ने पहले पूछा था, मंत्र उच्चारण कब कर सकते हैं? आप कभी भी कर सकते हो, आप पूरा टाइम भी मंत्र उच्चारण कर सकते हो, आप भगवान को याद करते रहो, और ये ही सबसे ईजिएस्ट वे है कलयुग में सेल्वेशन के लिए, मोक्ष प्राप्ति के लिए। ओके, राम जी का क्वेश्चन दोबारा आया है, वो मैं ऑलरेडी आंसर कर चुका हूँ। और इज गुरु मैंडेटरी? सो अन्वेषा, हमारे स्क्रिप्चर्स कहते हैं कि श्रवण, मनन, चिंतन ये सब जरूरी है। आप पढ़ सकते हो, सेल्फ स्टडी कर सकते हो, पर गुरु का होना डेफिनेटली इज़ अ वेरी वेरी हेल्पफुल थिंग फॉर स्पिरिचुअल ग्रोथ। पर अगर हमें गुरु, जैसे हमने बात की पहले, गुरु, सही गुरु ढूंढना इज़ नॉट ईजी इन टूडेज डे एंड टाइम। सो इट इज़ बेस्ट टू स्टार्ट ऑन योर ओन, और ऐसा कहते हैं कि व्हेन द टाइम इज़ राइट द गुरु विल फाइंड द स्टूडेंट। सो जब हमारी लाइफ में वो गुरु का आना लिखा होगा, वो आ जाएंगे हमें हमारा मार्गदर्शन करने के लिए, पर तब तक हमें सेल्फ स्टडी और यू नो लिसनिंग टू लेक्चर्स, पॉडकास्ट, रीडिंग स्क्रिप्चर्स, रीडिंग स्टोरीज अबाउट गॉड, ऑल दीज आर वेरी हेल्पफुल। अशय, यू आस्किंग अबाउट माई नेक्स्ट बुक। सो आफ्टर विश्वामित्र, परशुराम एंड भरत, मेरी फोर्थ बुक जो थी दैट इज़ ऑन रामायण। इट्स अ ई बुक, शायद लॉट ऑफ पीपल आर नॉट अवेयर बिकॉज आई डिड नॉट रिलीज द पेपर बैक, बट इट्स एन ई बुक, इट्स अवेलेबल ऑन अमेजॉन। और वो मेरी एक एफर्ट है टू ब्रिंग द रियल स्टोरी ऑफ द रामायण आउट फॉर द रीडर्स इन अ ईजी टू रीड फॉर्मैट, क्योंकि अगर आप रामायण और महाभारत पढ़ने जाएंगे तो वो बहुत बड़े हैं, बहुत विशाल हैं, बहुत विस्तृत हैं, तो ऑफकोर्स बहुत टाइम लगता है और बहुत पेशेंस चाहिए। सो ये मेरा एक अटेम्प्ट है टू ब्रिंग इट टू यू इन अ वेरी क्रिस्प फॉर्मैट, हाईलाइटिंग द मेजर इवेंट्स एंड ऑल्सो क्लैरिफाइंग अ लॉट ऑफ इंसिडेंट्स जो कि कॉन्ट्रोवर्शियल माने जाते हैं। सो आई वुड यू नो अर्ज एवरीवन टू चेक दैट बुक आउट एंड लर्न अबाउट द रियल स्टोरी ऑफ द रामायण। ओके, आई माइट मिस सम क्वेश्चंस, आई एम सॉरी, बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। आई थिंक आई मिस समथिंग अबाउट द कास्ट सिस्टम, पर मैंने पहले ऑलरेडी एक वीडियो किया है वर्ण धर्म पे, और इट वॉज नो वेयर, नेवर इन माई रीडिंग आई हैव कम अक्रॉस स्क्रिप्चर्स लाइक भगवद गीता और द ऋग्वेद वेयर कास्ट आर मैंशन, बट दे नो वे मैंशन दैट कास्ट इज बाई बर्थ। श्रेया, श्रेया, यू आस्किंग वाई शुड वी स्टार्ट रीडिंग स्क्रिप्चर्स इफ वी आर फॉलोइंग यू एंड गेटिंग नॉलेज डेली। सो थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच फॉर द फेथ दैट यू हैव इन मी। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो मैं बता रहा हूँ, जैसे मैंने पहले कहा कि हर एक के अपने इंटरप्रिटेशंस होते हैं, मेरा भी जो बैकग्राउंड है उससे मैं थोड़ा इंटरप्रेट करता हूँ अपने हिसाब से। तो मैं सबको बोलता हूँ कि आप सुनिए, आप पॉडकास्ट सुनिए, आप दूसरों लोगों के विचार सुनिए, पर खुद भी पढ़िए, तभी आपको एक सही आपका अपना विचार बन पाएगा। योर ओन ओपिनियंस यू कैन फॉर्म वंस यू रीड योर सेल्फ, यू नो यू डोंट नीड टू रिलाई ऑन एनी वन एल्स। काफ़ी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो मैं आपको गलत बता रहा हूँ, मैं भी इंसान हूँ, मेरे से भी गलतियाँ होती हैं। मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मेरे पोस्ट में मैं सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी डालूँ जो जिनके मैं रेफरेंसेस दे सकूं, और कहीं सुनी बातों पे पोस्ट ना बनाऊं, और यही मेरा एक प्रयास रहता है। सो मेरी एफर्ट ज़रूर है
ये सब करने की, बट मैं सजेस्ट करूँगा कि आप भी थोड़ा पढ़िए। ओके, द क्वेश्चन इज फ्रॉम वितिका, आर 10 महाविद्यालय एंड 10 अवतार्स ऑफ विष्णु जी रिलेटेड? दैट्स अ वेरी वेरी रेलेवेंट क्वेश्चन वितिका, थैंक यू फॉर आस्किंग दैट। हम 10 अवतारों की जब भी बात करते हैं, हमारे दिमाग में विष्णु जी के ही अवतार आते हैं, और 10 महाविद्यास के बारे में बहुत कम लोगों को पता है एक्चुअली। सो आई वुड से बोथ ऑफ देम आर रिलेटेड, बिकॉज इन वैष्णविज्म देवी इज कंसिडर्ड द शक्ति, द योग माया ऑफ लॉर्ड विष्णु और लॉर्ड कृष्ण। सो वैष्णविज्म के हिसाब से शक्ति जो है वो नारायणी है। उन्हें जब भी आप मंत्र पढ़ेंगे भगवान देवी के, भगवती के, तो उनको उनका एक नाम नारायणी भी है, क्योंकि वो नारायण की शक्ति है। सो जो रिलेटेड है, और शैविज्म में आपको समय पता है शिव और शक्ति एक दूसरे के पूरक हैं, दे आर टू पार्ट्स ऑफ दी वन होल। सो एनर्जी और शक्ति इज द बेसिस फॉर ऑल डिफरेंट मैनिफेस्टेशंस। तो 10 महाविद्या और 10 अवतार भी रिलेटेड हैं, पर वो समझाने के लिए हमें एक अलग से पॉडकास्ट करना पड़ेगा, एंड और आई विल डू अ सेपरेट पोस्ट ऑन इट, बट थैंक यू फॉर दैट क्वेश्चन। सिर्फ एक मैं हिंट आपको दे देता हूँ कि काली और कृष्ण, इन दोनों को एक ही कहा गया है। काली और कृष्ण दोनों डार्क हैं, दोनों लार्जर देन लाइफ हैं, और इन दोनों को एक ही बताया गया है स्क्रिप्चर्स में। अंशुमन क्वेश्चन इज, कैन वी ब्रिंग बैक द गुरुकुल सिस्टम इन मॉडर्न डे इंडिया? इट्स वेरी डिफिकल्ट अंशुमन टू गेट बैक टू दैट काइंड ऑफ अरेंजमेंट नाउ, बिकॉज वी आर यूज टू अ सर्टेन सेट ऑफ यू नो पैरामीटर्स इन एजुकेशन। जो एग्जाम्स होते हैं, जो ग्लोबल लेवल पे इवेल्यूएशंस होते हैं, वो अब काफ़ी अलग तरह के हो चुके हैं। बट हाँ, डेफिनेटली एक एफर्ट की जा सकती है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम को ज़्यादा होलिस्टिक बनाया जाए। मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा खुद की, मैंने MBBS किया है, और हमारे मेडिकल एजुकेशन में जो एलोपैथिक की है, हमें आयुर्वेद के बारे में कुछ नहीं बताया जाता। और हम इस कंट्री का जो मेडिकल सिस्टम है, आयुर्वेद, उसके बारे में हम कुछ नहीं जानते हैं। जो डॉक्टर्स इंडिया के हैं, हम अपने ही कंट्री के हेल्थ सेटअप क्या था, हमारी बिलीव्स क्या थे, उनके बारे में हम कुछ भी नहीं जानते हैं। सेम इज़ ट्रू फॉर लॉ, द लॉ स्टूडेंट्स। मैंने पहले एक सेशन किया था लॉ स्टूडेंट्स के साथ दिल्ली में, और उसमें भी एक यही तथ्य सामने आया कि हमारे जो लॉ बुक्स हैं, जो हमारी एक मनुस्मृति जो कंट्रोवर्शियल है, उसको छोड़ के किसी और लॉ बुक के बारे में हमारे लोगों को नहीं पता है, हमारे लॉ स्टूडेंट्स को नहीं पता है। सो आई वुड से डेफिनेटली देर इज़ अ नीड टू ब्रॉडन द एजुकेशन सिस्टम टू कवर द इंडियन नॉलेज इन इट, एंड यू नो ब्रिंग मेकिंग इट मोर होलिस्टिक। बट गुरुकुल सिस्टम में जाना, आई एम नॉट श्योर वेदर इट विल बी पॉसिबल और नॉट। अन्वेशा क्वेश्चन इज, रामायण एंड रामचरित मानस विच बुक शुड बी रीड? आई थिंक द आंसर डिपेंड्स ऑन वॉट यू आर होपिंग टू अचीव। इफ यू वॉन्ट टू नो द ट्रू स्टोरी ऑफ द रामायण, इट इज वाल्मीकि रामायण। अगर आप डिवोशनल एस्पेक्ट से, भगवान राम से जुड़ने के लिए भक्ति भाव से अगर आप पढ़ना चाहते हैं, तो रामचरित मानस इज डेफिनेटली अ गुड ऑप्शन। ओके, शुक्राचार्य, शुक्राचार्य के बारे में क्वेश्चन है। एक शुक्राचार्य की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत फैसिनेटिंग है। आई विल डू अ सेपरेट पोस्ट ऑन इट, यहाँ पे बताना शायद थोड़ा मुश्किल होगा। देर इज अ क्वेश्चन अबाउट व्हाट आर यक्षास एंड दानव्स, एंड देर इज ऑल्सो क्वेश्चन अबाउट आर वेदर आर गॉड्स आर एलियंस। सो अगेन आई विल रेफर टू माई ब्लॉग डिकोड हिंदू मिथोलॉजी, प्लीज़ उसमें जाके आप पढ़िए लोकास के बारे में। मेरा ये मानना है कि एलियन इज अ टर्म विच इज़ यूज फॉर एनी वन हु इज़ नॉट ओरिजिनेटिंग ऑन अर्थ, राइट? सो जो अर्थ पे नहीं है, पैदा हुए हैं, किसी दूसरे लोक में रहते हैं, तो वो एलियन हैं। तो उस हिसाब से तो देवता, असुर सब एलियंस हुए, बट दे आर नॉट एलियंस इन द वे वी अंडरस्टैंड इन साइंस फिक्शन।
they are aliens, yes, because they are not living on Earth, or they are not born, and they don't spend their lives on Earth. यक्ष और दानव, गंधर्व, अप्सराज, किन्नर, किमपुरुष, ये बहुत अलग-अलग तरह के डिवाइन बीइंग्स हैं जो हमारे स्क्रिप्चर्स में बताए गए हैं, और इनके इनके अलग-अलग प्रॉपर्टीज हैं. इट्स डिफिकल्ट टू टेल यू राइट नाउ, बट क्विकली मैं ये बता सकता हूँ कि यक्ष जो हैं वो गार्डियन स्पिरिट्स होती हैं, वो प्रोटेक्टिव स्पिरिट्स होती हैं. यक्षों के ऊपर भी हमने पहले डिस्कशन की है, आप चैनल चेक कीजिए, वीडियो है यक्षों के ऊपर. और दानव जो हैं, दैट्स अ कैटेगरी ऑफ असुर्स, जो नेगेटिव बीइंग्स हैं, ईविल बीइंग्स हैं हिंदुइज्म में, उनको हम असुर कहते हैं. और असुर एक बहुत बड़ी अम्ब्रेला टर्म है जिसके अंदर काफ़ी डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं, जिसमें से दिति के बेटे हैं दैत्य, दनु के बेटे हैं दानव, राक्षस हैं, प्रेत हैं, पिशाच हैं. तो ये सारे जो अलग अलग बीइंग्स हैं, अलग अलग कैटेगरीज हैं, ये सब उनके अंदर आती हैं असुर के अंदर. ओके, बहुत सारे क्वेश्चन हैं. आई एम काइंड ऑफ आई स्किप अ फ्यू क्योंकि थोड़े पॉलिटिकल हैं, उसमें मैं नहीं जाना चाहता हूँ. और अगर, हाँ, अगर आप मानते हैं, देयर इज अ क्वेश्चन कि सुप्रीम गॉड की कोई फॉर्म है या वो फॉर्मलेस है. सो आई वुड से दोनों. आप भगवान को कैसे लिमिट कर सकते हो एक फॉर्म में, या आप भगवान को कैसे लिमिट कर सकते हो विदाउट अ फॉर्म? हमारे उपनिषद में क्लियरली डिफाइन किया गया है, एक बहुत सुंदर डेफिनेशन है जिसको बोलते हैं नेति नेति, मतलब ना ये ना वो. और याज्ञवल्क्य जो एक ऋषि थे बहुत पहुंचे हुए, और जो महाराज जनक जो सीता जी के पिता थे, दत्तक पिता, उनके गुरु थे याज्ञवल्क्य, उन्होंने ये डेफिनेशन दी है कि गॉड कैन नॉट बी डिस्क्राइब्ड इन दीज नैरो टर्म्स. यू कैन नॉट से कि भगवान सफेद हैं, या भगवान काले हैं, या भगवान ऊंचे हैं, या भगवान छोटे हैं, या भगवान लंबे हैं, भगवान गोल है. आप ये सब डेफिनेशंस नहीं दे सकते भगवान के लिए, क्योंकि हम, एज आई सेड अर्लियर, आर सेंसेस आर लिमिटेड. हमारी सेंसेस बहुत लिमिटेड हैं, और हम इस दुनिया को अपने हिसाब से ही समझते हैं. भगवान को आप इन डेफिनेशंस में कैद नहीं कर सकते हो. भगवान इन सबसे ऊपर है. उनकी फॉर्म भी है जो हम नहीं समझ सकते, वो फॉर्मलेस भी है, और वो ब्रह्म ज्योति के रूप में भी उपस्थित है. और वो हमें, हमारे ईज के लिए, ताकि हम उनसे रिलेट कर सकें, इसलिए भगवान फॉर्म लेके आते हैं हमारे लिए. पर उनकी जो फॉर्म है, ओरिजिनल फॉर्म जो है, वो हम डिफाइन ही नहीं कर सकते, हम डिस्क्राइब ही नहीं कर सकते अपने शब्दों के द्वारा. स्टोरी ऑफ अयप्पन आई हैव ऑलरेडी कवर्ड इन अ पोस्ट. जब सबरीमला यात्रा शुरू हुई थी तो आई हैव ऑलरेडी कवर्ड द स्टोरी ऑफ अयप्पन्स बर्थ. प्लीज चेक इन द कम्युनिटी पोस्ट. देर इज अनदर क्वेश्चन. इफ यू आर बॉर्न एज ह्यूमन वंस, व्हाट आर द सिचुएशंस इन विच योर नेक्स्ट बर्थ विल नॉट बी अ ह्यूमन? इसका बहुत सिंपल आंसर है कि आपके कर्म डिसाइड करते हैं आपका नेक्स्ट बर्थ क्या होगा. आपको, अगर आपने अगर अच्छे कर्म किए हैं, तो आप ह्यूमन से बेटर योनि में जन्म ले सकते हो. आप देव योनि में, आप गंधर्व योनि में, सिद्ध, चारण, विद्याधर, आप कुछ भी बन सकते हो जो हमारे से इवॉल्व बीइंग्स हैं, डिवाइन बीइंग्स हैं. लेकिन अगर आपके कर्म अच्छे नहीं हैं, तो आप डेफिनेटली एवोल्यूशनरी लैडर में नीचे गिरते जाएंगे, और दोबारा ह्यूमन लाइफ तक आने के लिए आपको बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा. सो सिंपल आंसर इज कर्म. हमारे कर्म ही डिसाइड करते हैं. भगवान भगवान एक ऐसे गुस्से में बैठे हुए बूढ़े देवता नहीं हैं जो सठिया गए हैं, या जो ऐसे रैंडम डिसीजंस लेते हो हमारी लाइफ के हिसाब से. हमारी लाइफ कंप्लीटली हमारे कर्मों के द्वारा चलती है. चाहे आप उसे, जो पिछले जन्मों के कर्म हैं उनको हम फेट कहते हैं, उनका रिजल्ट हमें जब इस जन्म में मिलता है, दैट इज योर फेट, दैट इज योर डेस्टिनी, वो आपकी किस्मत है. लेकिन इस जन्म में जो आप कर्म कर रहे हैं, वो आपकी फ्री विल है. आपके प्रेजेंट जो कर्म है, वो डिसाइड करेंगे कि आपकी ये लाइफ कैसे जाएगी. आपके प्रेजेंट कर्मों से आप पिछले कर्मों का जो फल है, उसको भी निगेट कर सकते हैं.
और उसको भी आप काउंटर कर सकते हैं कुछ हद तक। लेकिन कई कर्म ऐसे होते हैं हमारे जो बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट जनरेट करते हैं और उनका फल हमें भोगना ही पड़ता है। सो सिंपल आंसर इज कर्म डिसाइड्स योर फेट। आपका अगला जन्म क्या होगा वो कर्म से ही पता चलेगा। क्वेश्चन है अबाउट माउंट मेरू, वेयर इज इट लोकेटेड, इज आर अर्थ फ्लैट? डेफिनेटली नॉट, वी आर लिविंग इन अ साइंटिफिक वर्ल्ड। आई थिंक एनी बडी हु सेज दैट यू नो अर्थ इज फ्लैट, आई थिंक यू जस्ट नीड टू यू नो प्रॉबली गो आउट इन स्पेस योर सेल्फ, ओनली देन यू विल गेट कन्विंस्ड। हमारी जोग्राफी, हमारे पुराणों में जो स्क्रिप्चर्स में डेफिनेशंस हैं हमारी जोग्राफी के, वो बिल्कुल भी ऐसे पिछड़े हुए नहीं हैं। हमारे स्क्रिप्चर्स में भूगोल कहा गया है धरती को, तो उसी से पता चलता है कि अर्थ राउंड है। और ऐसे बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस हैं जिसमें बताया गया है कि जब एक जगह सूर्य उदय हो रहा है, दूसरी तरफ आफ्टरनून है और तीसरी तरफ संध्या हो रही है, सनसेट हो रहा है। सो दैट क्लियरली शोज कि हमारे एंशियंट जो ऋषि मुनि थे उन्हें पता था कि अर्थ पे कैसे मूवमेंट होती है। जोग्राफिकली दे वर वेरी करेक्ट। और माउंट मेरू जो है हमारी पुराणों में उसको बताया गया है अलग अलग वर्ष, वर्ष मतलब कंट्रीज बताए गए हैं हमारे पुराणों में, जो हमारी पुराणिक जोग्राफी है उसमें एक वर्ष है जिसका नाम है इलावृत वर्ष, और मेरी रिसर्च के हिसाब से इट इज़ नियर द नॉर्थ पोल, और माउंट मेरू को इलावृत वर्ष के अंदर बताया गया है। एंड आई डोंट बिलीव इट्स अ रियल माउंटेन। इसके ऊपर मैंने एक पूरा ब्लॉग पोस्ट किया है हेवन ऑन द नॉर्थ पोल, वो आप ज़रूर चेक कीजिए, आपको डिटेल्स पता चलेंगी। और मेरू मेरे हिसाब से रेफर्स टू द एक्सिस ऑफ द अर्थ, इट इज़ नॉट अ फिजिकल माउंटेन, नो फिजिकल माउंटेन कैन बी दैट बिग। सो मेरू एक्सिस ऑफ द अर्थ के बारे में कहा जाता है क्योंकि मेरू के को डिस्क्राइब करते हुए कहा जाता है कि सब चांद सितारे सूर्य नक्षत्र मेरू के अराउंड घूमते हैं, और ऐसा सिर्फ नॉर्थ पोल पे देखा जाता है कि सारे सितारे नक्षत्र नॉर्थ पोल के अराउंड पूरा गोल घूम रहे हैं। तो मेरे हिसाब से मेरू का लोकेशन वहीं होना चाहिए। डू वी हैव फ्री विल और आर वी प्री डेस्टिन्ड, इसका आंसर मैंने ऑलरेडी दे दिया और आई होप दैट वॉज रेलिवेंट फॉर यू। हाउ टू गेट ओरिजिनल ट्रांसलेशन, बहुत सारे ट्रांसलेशन जो अंग्रेज़ों के टाइम पे किए गए थे इंडियंस के द्वारा और अंग्रेज़ों के द्वारा, वो सब अवेलेबल है बहुत सारी वेबसाइट्स पे, सच एज archive.org, दैट हैज़ अ लॉट ऑफ बुक्स, ओरिजिनल ट्रांसलेशन डिजिटलाइज एंड मेंटेन देयर फ्री ऑफ कॉस्ट, एनी बडी कैन एक्सेस देम। एंड आई हैव ऑल्सो डन अ वीडियो ऑन हाउ टू रीड द स्क्रिप्चर्स एंड वेयर टू फाइंड देम, वेर आई मैंशन मल्टीपल वेबसाइट्स वे यू कैन गेट एक्सेस टू दीज स्क्रिप्चर्स, सो प्लीज डू चेक इट आउट। कैन बींग्स ट्रैवल अक्रॉस लोकाज? नॉट इन दिस फॉर्म, नॉट इन दिस विदाउट जो हमारे आजकल हम देखते हैं, विदाउट स्पेसशिप्स, विदाउट स्पेसशिप्स और यू नो एडवांस्ड मशीनरी वी कैन नॉट ट्रैवल टू स्पेस, क्योंकि स्पेस में कंडीशंस अलग हैं। पर लोको तक जाने के लिए भी सिद्धियां चाहिए होती थी, पुराने जमाने में भी सिद्धियों की बात की गई है जिनके थ्रू जो ऋषि मुनि थे वो अलग अलग लोक में विचरण कर सकते थे। नारद मुनि जैसे हमें पता है कि वो तीनों लोकों में कहीं भी जा सकते हैं, बट दैट इज बिकॉज ही वो बहुत पहुँचे हुए महर्षि हैं, बहुत पहुँचे हुए महर्षि हैं। हम उनकी कहानियाँ सुनते हैं जिसमें हमें लगता है कि वो एक बहुत फनी रोल प्ले कर रहे हैं, बट ही इज़ अ वेरी वेरी अकम्प्लिश सेज एंड वी शुड रिस्पेक्ट हिम फॉर दैट। और वो इसीलिए उनके पास वो सिद्धियाँ हैं कि ही कैन ट्रैवल टू डिफरेंट लोकस। इन आर करंट फॉर्म वी कैन नॉट ट्रैवल टू डिफरेंट लोकस अनलेस वी ऑब्टेन दोज सिद्धीज। अनुभव, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द 10 अवतार्स, नॉट इन डिटेल बट येस विद रणवीर आई हैव डिस्कस दीज अर्लियर एंड अ फ्यू ऑफ देम वी हैव इलेबोरेटेड ऑन। कल्कि के ऊपर तो हमने अलग पूरा पॉडकास्ट किया था, और मत्स्य अवतार और कुछ अलग अलग अवतारों के बारे में भी हमने डिस्कशन किया था ऑन रणवीर चैनल।
Okay, there's a very good question about Supreme Krishna and Vishnu अवतार कृष्णा. So let me just mention, बहुत लोगों को ये confusion है और बहुत लोग आपस में superiority की discussion करते रहते हैं कि नहीं विष्णु जी supreme है या कृष्ण जी supreme है या शिव जी supreme है या देवी माता supreme है. उसका simple answer है प्रभु. प्लीज़ पढ़िए, प्लीज़ पुराण पढ़िए. मैं आपको बोलूँगा आप सिर्फ एक पुराण मत पढ़िए या एक सेक्ट जो आप फॉलो करते हैं वो सिर्फ उनकी किताबें मत पढ़िए, आप दूसरी चीज़ें भी पढ़ के देखिए, आपका माइंड ओपन होगा. और मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जो पुराण है वो अलग अलग टाइम्स के की कहानियाँ बताती हैं. अलग अलग दिन जो हैं ब्रह्मा जी के, अलग अलग कल्प जो हैं, हर एक अलग अलग कल्प के लिए अलग अलग पुराण है. तो किसी एक कल्प में भगवान शिव पहले प्रकट हुए, इसलिए उस कल्प की जो पुराण है उसको शिव पुराण कहा जाता है. किसी और कल्प में, अनदर डे ऑफ ब्रह्मा, इट वॉज लॉर्ड विष्णु हु अपियर्ड फर्स्ट, दैट इज़ वाई विष्णु पुराण इज मोर रेलिवेंट फॉर दैट डे. देवी भागवत पुराण सिमिलरली, या भागवत पुराण वेर कृष्णा इमर्ज फर्स्ट. सो दीज आर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ द सेम गॉड. एक ही भगवान के अलग अलग रूप हैं. हमें उस सुपीरियॉरिटी की फाइट में नहीं पड़ना चाहिए. और प्लीज़ मैं सबको हाथ जोड़ के ये बोलूँगा कि ये डिस्कशंस मत किया कीजिए, ये हमारे धर्म को, हमारे रिलीजन को अंदर से खोखला करती हैं. हमें आपस में नहीं लड़ना है, हमें यूनिटी देखनी है और हमें मिल के इसको आगे बढ़ाना है, ना कि आपस में डिबेट्स करके, अननेसेसरी डिबेट्स करके जो स्क्रिप्चर्स के ऊपर बेस्ड भी नहीं है, उनमें हमें आपस में लड़ना नहीं चाहिए. Was coronavirus pandemic mentioned in Garuda Puran? No. When is the next pandemic expected? I think scriptures are very clear कि कलयुग में ऐसी महामारियाँ होंगी. They do not give a timeline, but ऐसी महामारियाँ होने की संभावना है definitely, and that is one of the reasons humanity will be reduced to a much smaller numbers, and when Kalki will arrive to set things right. There are predictions of, these things happening before that. भगवत गीता आप गीता प्रेस की पढ़िए, गीता प्रेस गोरखपुर, अभिषेक, दैट्स द सिंपलेस्ट वन. ओके, सॉरी, लास्ट क्वेश्चंस, वी आर ऑलमोस्ट रीचिंग एन आवर. So I'm just looking for the perfect one to end it. Right. रामायण में उत्तरकांड का क्या मूल, रामायण का भाग है या नहीं? So that is the question, whether उत्तर रामायण is a part of the original रामायण or not. वेल, द रामायण स्टोरी इटसेल्फ सेज, रामायण में खुद ही एक बताया गया है कि उत्तर रामायण बाद में लिखी गई थी, क्योंकि वाल्मीकि जी ने रामायण ख़त्म कर दी थी और उन्होंने रामायण सिखा दी थी लव और कुश को. और उत्तर रामायण जो है वो पूरा बाद का जो पोर्शन है, बाद का भाग है, वो डेफिनेटली बाद में ऐड किया गया. तो जब रामायण में खुद ही ये लिखा गया है कि रामायण की स्टोरी वहाँ ख़त्म हो गई थी, तो डेफिनेटली उत्तर रामायण एक बाद में ऐड की गई चीज़ है. अब ये कहना बहुत मुश्किल है कि वो एक असली स्टोरी के ऊपर बेस्ड है या किसी ने बाद में ऐड किया है. स्कॉलर्स आर डिवाइडेड. मेरी अपनी कोई ओपिनियन नहीं है इस पे, क्योंकि मैं उतना बड़ा स्कॉलर नहीं हूँ रामायण का जो कि मैं उस पर एक डेफिनेटिव व्यू दे सकूँ. पर उत्तर रामायण में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो ओरिजिनल रामायण की स्टोरी से मैच नहीं करती हैं. उसमें काफ़ी कॉन्ट्राडिक्शंस हैं जिससे ये समझ आता है कि ये शायद किसी अलग इंसान ने लिखी है. मे बी ये वाल्मीकि जी का कार नहीं है. सो बट इट इज़ वेरी हार्ड टू से कंक्लूसिवली कि ये ऐसा है या नहीं है. गुरु के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इट इज़ नॉट ईजी टू फाइंड. तो आप अपना माइंड ओपन रखिए, आंखें, नाक, कान सब ओपन रखिए, टू रीड, टू लर्न, टू हियर मोर पीपल, एंड ऑल्सो टू फाइंड, एंड वेन द टाइम इज राइट द गुरु विल फाइंड यू. सो अनदर क्वेश्चन अबाउट कास्टिज्म एंड समवन कमेंटिंग समथिंग अबाउट वन ऑफ द गॉड्स बिलोंगिंग टू अ कास्ट. आई थिंक इट इज हिलेरियस, यू नो, वेन पीपल मेक सच कॉमेंट्स इट इज हिलेरियस.
You cannot limit God in these narrow definitions. Please get out of this closed mentality, this narrow-mindedness. भगवान को आप किसी भी definitions में नहीं डाल सकते हैं. Anybody who is doing it for some political purpose. It is not correct, and I will not support any such statement. So guys, we have crossed 1 minute. I'm sorry. We'll have to end this session now, but it was lovely to connect with you guys. Thank you so much for the 25k followers, and we hope to grow this channel much more with your help, with your support. और मेरा यही प्रयास है इन सब पोस्ट्स, कम्युनिटी पोस्ट्स, वीडियोस, पॉडकास्ट, बुक्स, ब्लॉग्स, इन सब के थ्रू जितनी नॉलेज मैं गेन कर रहा हूँ वो सब मैं आपसे शेयर करूँ अलग अलग फॉर्म्स में, और वो आप तक पहुँचे. यही मेरा प्रयास है, यही मेरा तात्पर्य है. और मैं यही चाहूँगा कि आप ये जो भी जानकारी आपको मिलती है वो आप शेयर कीजिए. और डोंट कीप इट टू योरसेल्फ, डोंट लिमिट दिस नॉलेज टू योरसेल्फ. नॉलेज स्प्रेड्स बाय शेयरिंग. वी नीड टू रिवाइव आर यूथ, वी नीड टू रिवाइव आर हेरिटेज, वी नीड टू गेट आर स्टोरीज राइट, वी नीड टू नो द रियल स्टोरीज, एंड वी नीड टू स्प्रेड द रियल स्टोरीज टू रिवाइव द ग्लोरी ऑफ दिस ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल रिलीजन दैट वी कॉल हिंदुज़म. सो थैंक यू सो मच फॉर बींग अ पार्ट ऑफ दिस जर्नी. बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस सफ़र में मेरे साथ जुड़े हैं, और आगे भी आशा है कि हम साथ में ये जर्नी साथ में कर पाएंगे. थैंक यू सो मच. साइनिंग ऑफ नाउ गाइज, बाय, टेक केयर.